ये जितने स्टंट हैं ये अपनी लैबोरेटरीज में एक्सपर्ट्स हमारे द्वारा करे जा रहे हैं। आप मत ट्राई करिएगा, कर भी लो, क्या फर्क पड़ रहा है। चलते कंप्यूटर से अगर रैम निकाल दें तो क्या होगा, लेट्स गो। तो ये हमारे सामने कंप्यूटर है जिसको हमने काफी प्यार से बनाया, बट हमारे अंदर एक छोटी चीज उभर के आई, उसका नाम है चुल। तो हमने कंप्यूटर चला लिया, बढ़िया चल रहा है अपना, माउस हाउस हिला लो, बट ये रैम की स्टिक हमने ये थोड़े साइड से खोले और धीरे से बाहर हो गई। अब जैसे कि देख सकते हो स्क्रीन मस्त ब्लू कलर की, आगे कुछ लिखा गया है, हमको बताने की कोशिश कर रहा है कि क्या कर रहा है पगले, ऐसे मत कर, दर्द होता है। बट दोस्तों जैसा कि आपने देखा कि ये चुल हमको अलग अलग जगह लेके जाती है। कभी कभार किसी को दर्द होता है, कभी कभार नॉलेज मिल जाती है, आज दोनों हो गए। बट एक चीज को काफी प्यार दे सकते हैं, वो है नीचे टेक बैनर का फॉलो बटन।